Hey buddies, welcome back to another vlog and आज मैं जा रहा हूँ मुंबई और आई एम अभी हम पहुँचे हैं कुछ झांसी वहाँ से क्रॉस हो गया लगभग 2 घंटा हो गया झांसी क्रॉस एंड रात को लेट से निकला तो ब्लॉग नहीं बना पाया। यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, देखता हूँ आज की जर्नी कैसी रहती है, क्या क्या होता है दिखाते हैं। मैं इस डेट को नहीं छोड़ूंगा। यहाँ पे मतलब आपको मतलब अलग अलग वैरायटी के अलग चीज़ मिलेंगे, जो कि अपना ओड़ा पाव और ये सब बहुत से अधिक चीज़ें मिलेंगी। मतलब ऐसे स्टॉल बहुत सारे लगे हैं, वहाँ तक आप देखते होंगे, जहाँ तक वहाँ तक स्टॉल लगे हुए हैं। जिसको जो पसंद होता है वो लेता है। बाकी स्टेशन पे काफ़ी भीड़ है, तो अभी आगे का सफ़र बहुत लंबा है। आई रीच भुसावल जंक्शन, जो कि बहुत ही खूबसूरत है। मैं भी आपको व्यू दिखाता हूँ। और कुछ अभी टाइम हो रहा है, यहाँ पे टाइम तो देखने का तो 9:12 हो रहे हैं और 9:12 पे हम लोग भुसावल जंक्शन पे पहुँच गए हैं। और जो साथ में थे सब लोग गए हमने भुसावल जंक्शन। ये देख के मुझे लगा कि कुछ अलग है भुसावल जंक्शन। बाकी भी आगे चलते हैं। 9:20 यानी हम लोग सुबह पहुंच जाएंगे। और हम लोग की जो ट्रेन है वो ये भुसावल का केला। अशरफ भाई ने खरीदा हमारा भुसावल वाला केला। कितना यूट्यूबर हो तो ठीक है, भुसावल वाला केला। आप भी खाइए, 2-4 दोस्तों को भी खिलाइए, फजान को भी खिलाइए और कैब को भी खिलाइए भुसावल वाला केला। फाइनली रीच मुंबई लोकमान तिलक टर्मिनल। अभी पहुंचे हम लोग 4:30 बजे। यहाँ से लेंगे टैक्सी।